हमारा सनसेट हो चुका है गाइस, देख पा रहे हो पूरा सही लग रहा है। ऑरेंज स्काई, ब्लू स्काई, ये क्या स्टाइल है इसका। What is this view man? What a view we have got here. सामने में लेक है, सनसेट हमारा हो रहा है। It's a very good view and a very good place to start the ride. Look at this beauty here. Amazing, nice. राइड करते हैं, we'll go straight like that और फिर वो फ्लाईओवर पे चढ़ेंगे। और ये बहुत ही अच्छा सनसेट हमारा हो रहा है, मतलब हो ही गया ऑलमोस्ट, बट जो भी देख पाएंगे गाइस, देखते हैं, मज़े करते हैं। देख पा रहे हो बहुत ही शानदार ये लेक हमारा है और ये सनसेट और ये व्यू अमेजिंग मैन। लुक एट दिस ब्यूटी हियर अगेन। लेट्स गो। ओके तो यहाँ से रास्ता नहीं है, आई हैव टू टेक अ यू टर्न फ्रॉम हियर एंड विल गो दैट साइड। ओ भाई सनसेट हो गया यार, देख पा रहा हूँ वहाँ पे जो मैं वो ऑरेंजिस वाला व्यू दिख रहा था वो अब नहीं दिख रहा, सो बट सही है यार, दिस व्यू इज़ जस्ट वर्थ इट। और ओह भाई यहाँ पे रेलवे ट्रैक है, नाइस मैन, लुक एट दिस, क्रेजी, रेलवे ट्रैक भी था वहाँ पे। एंड इफ़ यू कैन सी तो वहाँ पे जा रहा है हमारा ट्रेन एक। भाई मैं इसको रिकॉर्ड नहीं कर पाया, सॉरी गाइज। विल गो दिस साइड नाउ, एंजॉय द व्लॉग गाइज। दिस इज़ हैदराबाद इवनिंग गाइज। बहुत ही शानदार मौसम हुआ है। दोपहर में धूप तो भाई बहुत ज़्यादा हो रहा है, बट शाम होते ही थोड़ा सा मौसम जो है चिल्ड हो जा रहा है, धूप चल जा रहा है, सूर्य भगवान सनसेट हो जा रहे हैं, सॉरी सनसेट हो जा रहा है। एंड नाउ वी विल गो टू फ्लाई ओवर। हाउ कैन वी गेट ऑन टू दिस फ्लाई ओवर? चलते हैं, देखते हैं, कुछ ना कुछ रास्ता तो होगा ही। आई विल टेक दिस वे। Okay, this is the wrong way, I don't know, no, right way. So we'll go that side and we'll take a, oh भाई ट्रैफिक भी मिल गया हमें। तो देखो आज फ्राइडे को कितना ट्रैफिक हमारा है हैदराबाद में। बाइक इज़ रनिंग एज स्मूथ एज पॉसिबल। थैंक यू ड्यूकी। और देख पा रहे हो मौसम तो सुहाना सुहाना हुआ है। और ये देखो टीवीएस रेडर, टीवीएस ने मुझे लगता है एक ही काम अच्छा किया ये रेडर को बना के, बट इसका जो सीसी है भाई थोड़ा बढ़ाए थे, मतलब ये 125 सीसी का आता है, अगर ये 160 125 सीसी 150 सीसी का होता तो मे भी बहुत लोग इसको कंसिडर करते हैं। डिज़ाइन वाइज जो इसको बनाया गया वो मुझे काफ़ी पसंद आया टू बी ऑनेस्ट। और परफॉर्मेंस थोड़ा सा मुझे कम लगता है भाई, 125 सीसी थोड़ा सा आपको कमज़ोर फील होगा भाई जब आप चलाओगे। और ये देखो भाई आते आते ट्रैफिक खुल गया, सो इससे अच्छा अब क्या ही होगा भाई। और तो भाई ऐसा ऐसा साउंड जो सुनता हूँ बहुत ही खुशी मिलता है। देख पा रहे हो मज़े आ रहे हैं राइड करने में। ऑटो वाले भैया जो है ना पूरा कट वट मारते रहते हैं, इनको मतलब ही नहीं है कि पीछे से गाड़ी आ रहा है नहीं आ रहा है। थोड़ा प्यार से मेरे भाई, थोड़ा टाइम ले ले भाई, थोड़ा पेशेंस। कहाँ गया पेशेंस सबका? लगता है सिर्फ मेरे पास ही पेशेंस बच गया है इस रोड पे। थोड़ा मैं टाइम देता हूँ लोगों को कि भाई क्रॉस हो रहा है क्रॉस हो जाओ ऐसे करके, बट मोस्ट ऑफ द पीपल गाइज पूरा लगे हुए हैं रेसिंग करने में।
और ये देखो, आई थिंक इफ़ वी गो लेफ़्ट साइड तो वहाँ पे हमें मिलेगा एक मेन रोड, और उस मेन रोड पे मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा गाड़ी को चलाएं और आप उस राइड को एंजॉय कर पाओ। एंड ये देखो डॉगेश भाई क्या कर रहा है रोड पे, रोड क्रॉस करना चाह रहे हैं ये लोग, रोड ही क्रॉस करने नहीं दे रहे हैं, पेशेंस ही नहीं है किसी में। देख रहे हो मैं कितना सही एग्जांपल लेके बता रहा हूँ आपको। मतलब डॉगेश भाई बोल रहे हैं भाई किसी में पेशेंस नहीं बचा भाई, तो डर के हमारे जा ही नहीं रहे हैं, वो जान रहे हैं कि आगे जाएंगे तो भाई कोने को आगे है फेल देने वाला है, तो इसलिए वो आगे नहीं बढ़ रहा भाई। ये देखो राइडर्स लोग आ रहे हैं पूरा हम काटते हुए हैवी टाइप से। दिस इज यामाहा बाइक, पीछे गया भाई। तो मैं कभी कभी क्या होता है कि जो गाड़ी पास हो रहा होता है उसके बारे में बात करता हूँ, तो कभी कभार क्या होता है वो सिंक होना भूल जाता हूँ, ठीक है। मतलब वो गाड़ी पीछे हो गया तब मैं उसके बारे में आपको बोलता हूँ, तो थोड़ा सा आप देखना कि मैं यामाहा बोल रहा हूँ, तो अभी जस्ट जो यामाहा बाइक पार हुआ होगा उसी के बारे में बात कर रहा हूँ, तो मुझे ठीक करना पड़ेगा। देखो जैसे ये हमारा Hyundai का क्रेटा है, परफेक्ट टाइमिंग था नहीं था आई डोंट नो, बस ठीक है मैंने वहाँ पे थोड़ा सा सिंक करने का प्रयास किया, तो आई विल सिंक इट मोर इन फ्यूचर वीडियोज़ एंड टुडे ऑल्सो। सो लेट्स गो बॉयज़। जय हो। सो नाउ फाइनली वी आर ऑन द हाईवे। अब मुझे यहाँ से कहाँ जाने का मैं ये सोच रहा हूँ, क्योंकि भाई जितना मैं दूर जाऊँगा उतना मैं दूर होते जाऊँगा अपने पीजी से, वो भी मुझे देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे आ गया है एक फ्लाईओवर एंड नाउ आई विल टेक दैट फ्लाईओवर। ये फ्लाईओवर तो नहीं है यार भाई, यही पता नहीं होता मुझे मैं जा कहाँ रहा होता हूँ, मुझे कोई आइडिया नहीं रहता यार। तो आगे जाकर मुझे मैप खोलना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि भाई मैं किस तरफ अपना इस ड्यूकी को लेके जा रहा हूँ। आई नीड टू चेक, देन आई विल कीप राइडिंग फॉर यू गाइज। आई होप यू आर एंजॉइंग द राइड। देख पा रहे हो ट्रैफिक है और ये फूलें यहाँ साइड लगाया गया है, पिंक टाइप का देख पा रहे हो भाई। यार ये ट्रैफिक, ठीक है ट्रैफिक में ही बाइक राइड करने का मज़ा अलग है यार। देख पा रहे हो बारिश अगर हो जाए ना भाई, मूसलाधार बारिश, मतलब पूरा पानी रोड पे चले एकदम, फिर मैं निकलूँगा बाइक लेके। एंड इफ़ यू वांट दैट वीडियो, अगर आप चाहते हो कि मैं बाइक लेके तब निकलूँ जब पूरा बारिश हो रहा हो या फिर हो गए ख़त्म हो गया हो, तो उस टाइम पे भाई बाइक का जो मज़ा है ना, वो ठंडी ठंडी हवाएं और वो पानी रोड पे आप मारते हुए जा रहे हो साइड्स अपने टायर से, वो अलग ही ऑरा है भाई उसका। तो उस ऑरा को मैं आपको दिखाना चाहूँगा। तो इफ़ यू वांट दैट वीडियो गाइस प्लीज़ कमेंट इट डाउन कि येस वी वांट इन रेन बाइक राइड वीडियो और पोस्ट रेन बाइक राइड वीडियो और प्री रेन बाइक राइड वीडियो आई विल डेफिनेटली अपलोड। क्योंकि बारिश में क्या होता है कि वो ठंडी हवाएं, वो पानी का फुहारा आपके चेहरे पे लगते रहता है और आपको बहुत ही अच्छा लगता है उस टाइम पे। लिटरली बता रहा हूँ, मैं बेंगलोर से जब आया था हैदराबाद, तो उस टाइम भाई होल राइड आई गॉट द रेन, तो हमेशा वो फुहारा पानी पे लगे रहा था मेरा एंड आई वॉज जस्ट चिलिंग एंड आई वॉज एंजॉइंग द राइड। तुम्हारा सनसेट हो चुका है गाइस, देख पा रहे हो पूरा सही लग रहा है, ऑरेंज स्काई, ब्लू स्काई, जो कह लो आप, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। वो कहाँ से आ रहा है भाई ये लोग? फुल थ्रोटल के बाद जो गियर शिफ्टिंग है भाई वो नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि ये ट्रैफिक यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, तो उस कारण। बट ये करने में भाई बहुत मज़ा आता है। And now we are heading to where? I don't know. I'm just riding. Maybe I will get close to my PG. Okay.
where this flyover goes. या ये वाला भाई हुआ अब यहाँ पे थोड़ा सा मज़ा आया, मैंने पूरा फुल टोटल का इस्तेमाल कर पाया. नाउ आई विल हिट मोर एंड लुक एट दिस व्यू फ्रॉम अप हियर गाइज. अरे यार ये क्या स्टाइल है इसका. ये देखो यार, व्हाट अ व्यू वी हैव गॉट हियर. नाइस मैन, लवली. Where am I going, man? No idea. Again. चल चल भाई लोग, चल भाई लोग, चल भाई लोग, चल भाई लोग. ट्रैफिक से दूर. अरे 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 5-4 हो गया ये तो यार. अरे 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 सिट यार. सो गाइस आई डोंट नो कि मैं यहाँ पे कैसे पहुँच गया. तो बेसिकली ये मेरा आगे से एक राइट है और वहाँ से एक और लेफ़्ट है. तो मेरा पीजी वहीं पे है. तो भाई घूमते घूमते फिर मैं इसी रोड पे आ गया. एंड दैट्स अ गुड थिंग कि आपको ये व्लॉग काफ़ी अच्छे रूट के साथ मिला होगा. आई होप आपको कुछ अच्छे व्यूज़ मिले होंगे. एंड guys, if you like this vlog, please do like, comment, subscribe, everything guys. And oh wow, beautiful. This sounds you know like how कैसे बोले, मतलब वर्ड ही नहीं है, समझ रहे हो. there is no word to describe this sound from my Dukey. So it's a very top notch sound from my Dukey. And here you go, this is a new Thar rocks. I think four gates are there. Thar rocks on the road. And अरे कहाँ चल दिए चाचा. चाचा पूरा लेफ्ट साइड से आ रहे हैं एकदम. Let's go boys, let's go. Let me just take this turn, right turn here guys. Please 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 don't stop this signal right now. Please do it Rohit, do it. Nice Rohit, nice. What a timing Rohit, देख पा रहे हो guys, ऑरेंज हो चुका हमारा. And what a timing we have got. अरे भाई साहब ये कहाँ से आया. अच्छा नया रास्ता बनाया गाइस. एंड व्हाट अ व्लॉग एंड व्हाट अ राइड. मज़े आ गए गाइस, लिटरली बता रहा हूँ. आई होप कि आपको भी बहुत ही मज़ा आया होगा, आपको काफ़ी अच्छे अच्छे व्यूज़ मिले होंगे. एंड फॉर दैट गाइस प्लीज़ टू लाइक, सब्सक्राइब, फॉलो एवरीथिंग गाइस. एंड प्लीज़ कमेंट इट डाउन कि व्हाट डू यू लाइक मोस्ट. आपको सबसे बढ़िया क्या लगा इस व्लॉग में. एंड anything you want, like what type of ride I do, night ride, evening ride, sunset ride, sunrise ride, I will do everything for you guys. And I love riding, so definitely you also love my riding skills and the riding views, because it is all about the views. I think riding is what you are showcasing and how you are riding your bike, how smoothly you downshift, how you are taking the brakes. So it is all about this thing. So just let me know what do you want. I will upload that video for sure. And this is the last turn I have to take. And guys, I love you all. आज के इस वीडियो में इतना ही. मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा. पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा. एंड मिलता हूँ मैं आपसे एक नई वाली वीडियो में. तब तक के लिए गाइज जय हिंद, वंदे मातरम. एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग गाइज, जय जय सिया राम. बाय बाय गाइज.